वेलकम बैक गाइस। आज हैदराबाद में बहुत बारिश है और इस बारिश में मेरी कज़न ने डिसाइड किया उसे शॉपिंग करनी है। हम शॉपिंग पे तो नहीं जा पाए, लेकिन हमने डिसाइड किया हम पैदल डोमिनोज़ चले जाते हैं। ये डोमिनोज़ मेरे घर के पास 3 साल से हैं और मैं एक बार भी नहीं गई। एंड इतनी तूफ़ान बारिश में हमने फ़र्स्ट टाइम जाना डिसाइड किया। हम गए, ऑर्डर किया पिज़्ज़ा, गार्लिक ब्रेड एंड ऑल। हम 1 घंटा यहाँ बैठे। इसके बाद जब हम निकले तब और तेज़ बारिश हो रही थी। हम जैसे तैसे करके धीरे धीरे घर पहुँचे। दैट्स इट गाइस, बाय।